जब हमें सर्दी ज़ुकाम होता है तो हमें बहुत असहज महसूस होता है, इसलिए सर्दी ज़ुकाम के लिए कुछ प्रभावी घरेलू नुस्खे हैं जो हमें राहत प्रदान कर सकते हैं। नंबर 1, गुड़, सौंठ और मिश्री। सर्दी ज़ुकाम में गुड़, सौंठ और मिश्री का सेवन करना फ़ायदेमंद होता है। इन्हें मिलाकर खाने से सर्दी ज़ुकाम में लाभ होता है। नंबर 2, काली मिर्च। काली मिर्च में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो सर्दी ज़ुकाम के कारण होने वाले संक्रमण को कम करने में मदद करते हैं, इसलिए सर्दी ज़ुकाम में काली मिर्च का सेवन करना फ़ायदेमंद होता है। नंबर 3, अदरक। अदरक में एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी होती है जो सर्दी ज़ुकाम के लक्षणों को कम करने में मदद करती है। सर्दी ज़ुकाम में अदरक का सेवन करना फ़ायदेमंद होता है। कुछ और सुझाव। सुबह सुबह गुलाब जल पीने से सर्दी ज़ुकाम में लाभ होता है। सर्दी ज़ुकाम में गर्म पानी से नहाना फ़ायदेमंद होता है। सर्दी ज़ुकाम में अधिक वसा और मीठे खाद्य पदार्थों